Now students, I was explaining you difference between if and whether, where to use whether and where to use if. So the conjunction whether is used when expressing doubts. Here you can see it is written here, whether is used to express doubts, like I don't know whether he knows this, means he has in doubt ki whether he knows or not knows. Then the conjunction if is used to say something will happen, okay, only after something else happens, means there is a condition. Means what? If something happen, then other thing will also happen, like you will pass if you work hard. So there is a condition for passing. If you work hard, okay, water changes to steam if you heat it like that, okay. So students, you can see what is the difference between if and unless. Suppose ये हमको कह रहा है कि तुम पास हो गए, you will pass जब तुम मेहनत करोगे, तो अनलेस होता तो ऐसा बोलते यू विल नॉट पास, ओके, यू विल नॉट पास अनलेस यू वर्क हार्ड. मतलब क्या कि तुम पास नहीं होगे जब तक मेहनत नहीं करोगे, और यहाँ पे बोल रहा है तुम पास होगे तभी जब मेहनत करोगे. सो स्टूडेंट्स, दिस इज डिफरेंस. Like water changes to steam if you heat it. Water जो है भाप बन जाता है जब तुम उसको गर्म करते हो, okay, heat करते हो. So you can say water does not change to steam, okay, unless you हिट इट लाइक दैट. सो पानी जब तक भाप नहीं बनेगा जब तक आप उसको गर्म नहीं करोगे. सो ये दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन इफ एंड अनलेस एंड वेदर टू एक्सप्रेस डाउट्स. सो लेट्स सॉल्व नाउ. आई कैन नॉट डिसाइड डैश डैश टू जॉइन द कोर्स और नॉट. सो हियर इट इज इन डाउट. सो फॉर डाउट विल से वेदर. यू विल बी हेल्दी. So there is a condition when you will be healthy if you eat a lot of fruits. I don't know whether he will like this. So there is a doubt. उसको पता नहीं, इसको doubt है, he has doubt कि इसको पसंद आएगा कि नहीं. She asked me if I can help her, okay, कि क्या मैं उसकी मदद करूँगा कि नहीं. We don't know whether there is life on the planet or not. So he is in doubt because when you have doubt, students, when you don't know it is 100% or not. So let's go to another question. Next question, does you write your left hand or right hand makes no difference. So whether you write, okay, chahe tum लेफ्ट हैंड से लिखते हो चाहे राइट हैंड से लिखते हो, कोई इससे डिफरेंस नहीं होता है. यू विल हर्ट योर सेल्फ. कब हर्ट कर लोगे अपने आप को? कंडीशन है जब आप सांप टूल से खेलोगे. इन्फॉर्म द ट्रेवल एजेंट वेदर यू नीड अ व्हीकल और नॉट, like that, okay. So there is a condition, there is a option here, vehicle or not. So usko pata nahi hai ki usko vehicle chahiye aur ki nahi chahiye. So just saying inform, okay. Now next, complete the sentences with your own ideas. Now we have to use ideas, our own ideas, and complete the sentences. I enjoy reading, okay, but what we can write?
I enjoy reading, but I am saying, okay, this is my case. I enjoy reading, yes, but I don't get time. But I don't have time. Okay. I'm very busy all day making videos. So, I don't have time. Yeah, fir I don't get time. I don't get time. You must pay now. Okay. अभी पे कर दो, नहीं तो क्या, नहीं तो फाइन लगेगा. ओके. और यू और देयर विल बी और देयर विल बी फाइन. ही स्टूड फर्स्ट इन क्लास बिकॉज, वो क्लास में फर्स्ट आया बिकॉज ही वर्कड हार्ड. ठीक है, ही वर्कड हार्ड. लाइक दिस स्टूडेंट, यूज योर ओन आइडियाज एंड complete these sentences. This is your homework complete. We have already learned this. Use your own ideas. Next, question number 7. Complete the conversation with suitable conjunction. Okay, so there is a conversation. Ek baat cheet ho rahi hai, conversation ho rahi hai. Employee means someone who works for other person. Or boss means who employs, उसके अंडर में काम करते लोग. ओके, सो ही इज़ इन चार्ज. सो वाट इज़ दिस? एम्प्लॉय सेज गुड मॉर्निंग सर. ओके, सो ही इज़ कमिंग इन ऑफिस. बॉस सेज यस गुड मॉर्निंग, व्हाई आर यू लेट? सो ही इज़ लेट. एम्प्लॉय सेज सॉरी सर, आई एम लेट. सो ही इज़ एक्सप्लेनिंग इट. ही इज़ एक्सप्लेनिंग द रीज़न बता रहा है, कारण बता रहा है. सो बिकॉज बॉस सेम ओल्ड एक्सक्यूज. ओके, वही पुराना बहाना आपका. आई ट्राइड माई बेस्ट टू कम ऑन टाइम बट कॉन्ट्रेस्टिंग आइडियाज है, आना तो चाहता था लेकिन वो नहीं आ पाया. ठीक है, यू कुड हैव स्टार्टेड अर्ली. बॉस इज सेइंग यू कुड हैव स्टार्टेड अर्ली. आई स्टार्टेड अर्ली, आई कुड नॉट मेक इट सर. सो रियली यूज स्टूडेंट्स दो मतलब अनएक्सपेक्टेड, मतलब वर्क हार्ड करो फिर भी फेल हो जाओ, है ना. सो अच्छे मार्क्स लाओ फिर भी जॉब ना मिले, लाइक दैट. सो डोंट दो आई स्टार्टेड अर्ली, मैंने स्टार्ट अर्ली तो किया था फिर भी क्या हो गया, लेट हो गया. बॉस डू यू रियलाइज इट इज़ द मंथ एंड सो मैनी फाइल्स आर पेंडिंग. यहाँ पे हम दो चीज़ों को जोड़ रहे हैं, कंटिन्यूइंग चीज़ों को, जैसे कि महीने का लास्ट आ गया है और अभी भी क्या बचा हुआ है, बहुत सारे फाइल्स बचे हुए हैं. व्हाई डोंट यू रिजाइन, जॉब क्यों नहीं छोड़ देते एंड फाइंड अनदर जॉब. एम्प्लॉय सेज आई एम रियली सॉरी सर. हाउ कैन द वर्क गो ऑन, काम कैसे चलेगा इफ अगर स्टाफ लेट आएगा तो. ठीक है, I will never repeat this. Give me one last chance. Come on time or change your job. Here it is giving, boss is giving two option. Okay. या तो काम समय पर आओ काम करने के लिए या अपना जॉब छोड़ दो. Okay students, like this you have to solve. I have solved this question. Now question number 8th, very easy. You have to read it and say it is correct or not. Like riding a bicycle is good for all ages. Is it true? Here it is saying it is exercise for all ages. Yes, so it is true. ये सब ages के लिए रहता है. Riding a bicycle helps you gain weight. No students, यहाँ पर देखो यहाँ लिखा reduce करता है weight को. So it is wrong. A bicycle does not consume any fuel. Yes, we know that. बाइसाइकिल में कोई फ्यूल नहीं लगता, कोई पेट्रोल नहीं लगता, कोई कोयला नहीं लगता. अ बाइसाइकिल इज़ गुड टू राइड इन ऑल टाइप ऑफ वेदर. नो स्टूडेंट्स, इट इज़ रॉन्ग बिकॉज इट इज़ सेइंग हियर दैट बाइसाइकिल इज़ नॉट गुड टू राइड इन बैड वेदर. ओके, अ बाइसाइकिल इज़ नॉट सेफ टू राइड इन हैवी ट्रैफिक. यस, इट इज़ सेइंग It is saying if you ride in heavy traffic,
यू विल किल्ड और गेट इंजर्ड. ओके, दुर्घटना हो सकती है अगर हैवी ट्रैफिक में करें, क्योंकि बिकॉज ट्रक्स कार्स आर वेरी हैवी एंड बाइसिकल इज वेरी वेरी स्मॉल इन साइज एंड वेरी लाइट कंपेयर टू कार और ट्रक. सो इफ समथिंग हैपेंस इट विल बी बैड. सो स्टूडेंट्स लाइक दैट, नाउ आई हैव एक्सप्लेन्ड यू क्वेश्चन 8th. क्वेश्चन 7 वी हैव सॉल्व्ड. क्वेश्चन 7 इज योर होमवर्क. क्वेश्चन 6 वी हैव डन. क्वेश्चन 5th वी हैव डन. 6th इज योर होमवर्क. एंड इन ऑनलाइन क्लासेस आई हैड एक्सप्लेन्ड क्वेश्चन 4th, 3rd, 2nd एंड 1st. ओके सो स्टूडेंट्स, कंप्लीट योर कॉपी एंड योर बुक ऑल्सो. ओके.